हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ओम प्रकाश देशमुख। आज हम बात करेंगे ब्रुक्सिज्म और टीथ ग्राइंडिंग के बारे में। आजकल काफ़ी कॉमन चीज़ देखी गई है बच्चों में, नींद में दांत चबाना या दांत एक एक दूसरे के ऊपर पीसना, जिसके कारण एक टीथ चैटरिंग जैसी आवाज़ आती है और स्लीप बच्चों की डिस्टर्ब होती है या पेरेंट्स की भी डिस्टर्ब होती है और बच्चों को कुछ डेंटल एबनॉर्मलिटीज़ या डेंटल माल ऑक्लूजन हो सकता है। जो नॉक्टर्नल टीथ ग्राइंडिंग है या स्लीप ब्रुक्सिज्म जिसको हम बोलते हैं, उसके जो प्रमुख कारण देखे जाते हैं, लोग इसको खास करके वर्म्स या जो कीड़े पेट में होना, जिसको हम जंत बोलते हैं या कीड़े बोलते हैं या वर्म्स बोलते हैं, उसके साथ लोग इसको कोरिलेट करते हैं। लेकिन एंजाइटी और स्ट्रेस जो है, ये दो इसके मेन रीज़न देखे गए हैं। कीड़ों के साथ हम जो इसको एक कनेक्शन करते हैं इसका, लेकिन ऐसा कोई साइंटिफिक डाटा अभी तक हमको देखने को नहीं मिला है। आजकल जो स्ट्रेस है पढ़ाई का, एग्ज़ाम का, स्कूल गोइंग जो खास करके जो बच्चे रहते हैं, इवन एडल्ट्स में भी देखा जाता है ड्यू टू हेक्टिक लाइफस्टाइल स्ट्रेस, जॉब रिलेटेड स्ट्रेस, और बच्चों में भी खास करके 5 से 10 साल की उम्र में देखा जाता है। बच्चे आजकल जो कॉम्पिटिटिव एटमॉस्फेयर है, उनके दुनिया भर के क्लासेस रहते हैं, डांस क्लास, म्यूज़िक क्लास, सिंगिंग क्लास, एबेकस और ट्यूशन्स एंड स्कूल, और उसमें जो उन पे प्रेशर रहता है कि आपको स्कूल में टॉप करना है, अच्छे रैंकिंग लाना है, अच्छे मार्क्स लाना है। तो ये जो प्रमुख कारण है, इसके कारण ये जो साइकोलॉजिकल बिहेवियरल एबनॉर्मलिटीज़ है, आजकल बच्चों में आ रही है, ऐसा स्टडीज़ में देखा गया है। हमको ये बात डाइजेस्ट करना थोड़ा डिफ़िकल्ट लगता है एज अ पेरेंट कि छोटे बच्चे को क्या स्ट्रेस होगा, लेकिन इट इज़ देयर वे टू एक्सप्रेस स्ट्रेस, नथिंग एल्स दैट देन दैट। और ये स्टडीज़ में प्रूव हो चुका है। बच्चा पेरेंट्स को तो नहीं आके बता सकता कि मुझे पढ़ाई का टेंशन है, या वो उसको समझता नहीं है कि वो अंडर स्ट्रेस है, लेकिन किस चीज़ का स्ट्रेस है उसको नहीं समझता है, और उसको एक्सप्रेस करने का भी तरीका बच्चों को नहीं समझता है। तो ये एक उनका एक तरीका रहता है, वो जो स्ट्रेस है उसको रिलीव करने का। वर्म्स से टूथ ग्राइंडिंग, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया, होता नहीं होता, इट इज़ पॉइंट ऑफ डिबेट, बिकॉज इसके लिए कोई साइंटिफिक डाटा नहीं मिला है अब तक। हाँ, लेकिन बहुत बार पेरेंट्स मांगते हैं तो हम डीवर्मिंग की दवा देते हैं, क्योंकि डीवर्मिंग वैसे भी हर 4-5 महीने में हमको करना रहता है। तो ठीक है, टीथ ग्राइंडिंग अगर बच्चे में है तो आप डीवर्मिंग उसको करा लीजिए। एक अल्बेंडाजोल का डोज उसको आज अगर देते हैं आप, और एक 3 दिन के बाद रिपीट करा लीजिए। अल्बेंडाजोल का डोज कैसे देना है, इस पर एक मेरा दूसरा वीडियो है, आप चाहे तो वो भी देख सकते हो। तो आपकी एक तसल्ली हो जाएगी, मन को समाधान हो जाएगा। लेकिन साथ में ही टीथ ग्राइंडिंग के लिए हमको जो ट्रीटमेंट देना है, उसको मेडिसिन देने की ज़रूरत नहीं है। ये कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, और बहुत बार जैसे एज बढ़ती है, उम्र बढ़ती है, तो वैसे वैसे ये कम हो जाती है ऑटोमेटिक। कुछ सीवियर केसेस में ही मेडिसिन का काम करता है, 10% केसेस में, और अदरवाइज 90% केसेस आप जब बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम बिताओगे, बच्चों को थोड़ा टाइम दोगे, ध्यान दोगे, उनके साथ बातें करोगे, रात को सोते समय उनको थोड़ा स्टोरीज़ वगैरह सुनाओगे, रिलैक्सिंग म्यूज़िक लगाओगे, एक एंटरटेनिंग और प्लेफुल एटमॉस्फेयर अगर आप रात को सोते समय तैयार करोगे, तो बच्चे का स्ट्रेस बहुत कम हो जाएगा। साथ में ही उनसे बात करके आप उनको अश्योरेंस दोगे कि भाई ठीक है, पढ़ाई में अगर आप फर्स्ट नहीं भी आते हो तो कोई बात नहीं, हर बच्चा डिफरेंट होता है, किसी की क्वालिटीज़ पढ़ाई में अच्छी रहेंगी, किसी की कुछ दूसरी चीज़ों में अच्छी रहेगी। तो आप उसको अप्रिशिएट कीजिए, जो चीज़ों में वो अच्छा है उसको प्रेज़ कीजिए। जब भी वो कोई अच्छी बात करता है, उसको आप थोड़ा सा एज अ गिफ्ट, एज अ टोकन ऑफ अप्रिसिएशन उसको कुछ चॉकलेट, आइसक्रीम कुछ देंगे, तो उसको एक सेल्फ जो कॉन्फिडेंस है उसका बढ़ेगा, और धीरे धीरे वो बाकी चीज़ों में भी अच्छा करना लगेगा। हर बच्चा पढ़ाई में टॉप करेगा ये ज़रूरी नहीं है, हर बच्चा अलग अलग होता है। कोई स्पोर्ट्स में अच्छा होगा, कोई म्यूज़िक में अच्छा होगा, तो उसको आप अप्रिशिएट कीजिए। ठीक है, ये चीज़ें करने से बच्चे को जो एक साइकोलॉजिकल स्ट्रेस है, बच्चे का स्ट्रेस लेवल काफ़ी कम हो जाएगा, और धीरे धीरे ये जो समस्या है वो कम हो जाएगी। और वैसे भी इसके लिए कोई ख़ास हमको मेडिकेशन नहीं देना है, आपको इसको सिर्फ वेट करना है, वेट एंड वॉच करना है, एज के हिसाब से कम हो जाती है। जब टीथ ग्राइंडिंग के कारण कोई डेंटल प्रॉब्लम हो रहा है, मॉल ऑक्लूजन हो रहा है, दांतों को कोई समस्या आ रही है, तो आप डेंटिस्ट की सलाह ले सकते हैं। साथ ही बच्चों को आप फिजिकल एक्टिविटीज़ जो है स्पोर्ट्स में बाहर खेलने के लिए भेजिए, उससे स्ट्रेस काफ़ी रिलीव होता है। आशा करता हूँ आपको पसंद आएगा वीडियो। कुछ अगर सजेशन या क्वेरीज है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग।